वंदे वंदे आज विश्वासराव नाईक महाविद्यालय में उपस्थित सभी भाइयों बहनों को मैं प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करता हूं मैं यहाँ पर महाराष्ट्र चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के दो प्रत्याशी सत्यजीत देशमुख आ, आ गया हो सत्यजीत और इस्लामपुर से हमारे निशिकांत पाटल निशिकांत जी आगे आइए को जिताने की अपील करने के लिए मैं आया हूँ और मैं आज यहाँ कर जाता हूँ हमारे सत्यजीत ने कहा कोई कानून के चलते ये अघाड़ी सरकार ने नाग पंचमी की नाग की पूजा बंद करी है मैं बत्तीस सिराला नाग मंदिर की भूमि पर कहकर जाता हूं हमारी सरकार फिर से बनने के बाद इसको हम विधि विधान के साथ चालू करेंगे कानून का सम्मान भी रहेगा और नाग पूजा भी वही परंपरा के साथ होगी ये मैं आज कहकर जाता हूं मैं ग्राम देवत अंबा माता को और महान गोरक्षनाथ महाराज को भी प्रणाम कर, कर मेरी बात की शुरुआत करता हूं भाइयों बहनों समर्थ रामदास के चरण जहां पड़े ये भूमि है समर्थ रामदास जिन्होंने गुलामी के समय में महाराष्ट्र के युवाओं को एकत्रित कर शिवाजी महाराज को पाठिंबा देने का काम किया वो समर्थ रामदास को मैं प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करता हूं महाराष्ट्र की यह वीर भूमि छत्रपति शिवाजी महाराज धर्मवीर संभाजी महाराज ज्योतिबा फुले क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले महान आंबेडकर जी और तिलक महाराज जैसे वीर और ज्ञानी पुरुषों की यह भूमि है ये भूमि पर वसंत दादा पाटिल राजा राम बापू पाटिल जिन्होंने सहकारिता आंदोलन को आगे बढ़ाकर किसानों की खुशहाली के लिए काम किया इस सभी महान लोगों को मैं प्रणाम करना चाहता हूँ भाइयों बहनों 20 तारीख को समग्र महाराष्ट्र के अंदर मतदान होना है और आप लोगों को वो मतदान में निर्णायक भूमिका लेनी है मैं महाराष्ट्र में डेढ़ महीने पहले पूरे महाराष्ट्र का दौरा किया हो जहा जहाँ गया विदर्भ गया मुंबई गया कोंकण गया कोलापुर गया उत्तर महाराष्ट्र जलगांव गया जहा गया वहाँ एक ही बात है महायुति की सरकार बनानी है देवेंद्र भाई को विजयी बनाना है भाइयों बहनों मोदी जी की सरकार ऊपर बन चुकी है केंद्र में भाजपा सरकार है नीचे एनडीए की सरकार बना दीजिए महायुति की सरकार बना दीजिए मैं बताकर जाता हूँ ये दोनों सरकारें डबल इंजन की सरकारें महाराष्ट्र को देश का नंबर एक राज्य बनाने का काम करेंगे नंबर एक राज्य बनाने मोदी जी ने हम सबके सामने एक लक्ष्य रखा है और वो लक्ष्य है वो लक्ष्य है एक ऐसा भारत बनाना जो हर क्षेत्र के अंदर हर क्षेत्र के अंदर वो भारत दुनिया में सर्वप्रथम और वो केवल और केवल एनडीए बना सकता है भाइयों बहनों और मोदी जी के नेतृत्व में ही बन सकता है और मैं आज जब यहाँ आया हूं तब गाड़ी वालों को पूछने आया हूं और आप सबको भी पूछने आया हूं औरंगाबाद का नाम संभाजीनगर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए भाई अरे जोर से बोलो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए गाड़ी वाले इसका विरोध करते हैं और अपने आप को महान बाला साहब का वारिस कहने वाले उद्धव ठाकरे भी उनका विरोध करते हैं मैं आज बताकर जाता हूं पवार साहब सुन लो जितना जोर लगा दो संभाजी नगर का नाम वीर संभाजी नगर ही रहने वाला है कोई नहीं भाइयों बहनों मुझे बताओ ये कश्मीर जो है हमारा है या नहीं है जोर से बोलो है या नहीं है धारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी जोर से बोलो हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए एक कांग्रेस एनसीपी नकली शिवसेना शरद पवार की एनसीपी ये कहते हैं कश्मीर में धारा 370 नहीं हटनी अभी अभी कश्मीर की असेंबली में मीटिंग हुई नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ कांग्रेस पार्टी ने भी एक रेजुल्यूशन किया कि धारा 370 वापस वापिस लाइए ये कश्मीर जो है भारत का अभिन्न अंग नहीं है मैं आज संभाजी महाराज की भूमि पर कह कर जाता हूं मेरी बात मानिएगा शरद पवार साहब आपकी चार पुस्ते भी आएगी धारा 370 हम वापिस नहीं आने देंगे भाइयों बहनों इन लोगों ने एक प्रकार से तुष्टिकरण की सम सीमाएं लांग दी पूरा देश वक्फ बोर्ड के कुछ प्रावधान जो कांग्रेस पार्टी ने किया उससे परेशान मोदी जी संसद के अंदर वक्फ बोर्ड में बदलाव का बिल लाए और वो बिल का ये लोग विरोध कर रहे हैं अभी अभी कर्नाटक के वक्फ बोर्ड ने कुछ पूरे गांवों को मंदिरों समेत किसानों की भूमि समेत गांवों को वकफ की संपत्ति घोषित कर दिया मैं पवार साहब को पूछने आया उद्धव जी को पूछना चाहता हूं मुझे बताइए वकफ बोर्ड का आप समर्थन करोगे या विरोध करोगे वो जवाब नहीं देंगे मैं आपको बता देता हूं वो वकफ बोर्ड का विरोध करेंगे सिराला वालों और अघाड़ी की सरकार गलती से भी आ गई तो किसानों की भूमि वकफ बोर्ड के नाम पर करने का भी काम करेगी वकफ बोर्ड के नाम पर मगर आप चिंता मत करो केंद्र में आप लोगों ने नरेंद्र मोदी सरकार बनाई है नरेंद्र मोदी सरकार मैं आज सिराला वालों को क्या कर जाता हूं जब तक नरेंद्र मोदी सरकार है क्षेत्र के मंदिरों को या इस क्षेत्र के किसानों की भूमि को हम किसी को हाथ नहीं लगाने देंगे भाइयों बहनों हाथ नहीं लगाने देंगे मुझे एक बात बताओ भाई ये जो राम मंदिर है वो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जोर से बोलो बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए माताएं बहने भी बताएं बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए 500 500 साल से प्रभु श्री राम टेंट में बैठे थे कांग्रेस पार्टी 75 साल से राम मंदिर को अटका रही थी लटका रही थी भटका रही थी मोदी जी आए एक पांच साल में ही पांच साल में ही भूमि पूजन भी किया कंस्ट्रक्शन भी किया और प्राण प्रतिष्ठा करकर जय श्री राम कर दिया और भाइयों बहनों शरद पवार साहब ने कह दिया कि मैं बाद में आऊंगा उद्धव ठाकरे भी नहीं गए राहुल गांधी भी नहीं गए क्यों नहीं गए बताओ भाई शिराला वालों क्यों नहीं गए मैं बताऊ उनको अपनी वोट बैंक से डर लगता है वोट बैंक से डर लगता है मगर हम भाजपा वाले वो वोट बैंक से नहीं डरते हैं सिर्फ राम जन्मभूमि नहीं हमने काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर भी बनाया और सोमनाथ का मंदिर भी सोने का बन रहा है इसको कोई नहीं रोक सकता भाइयों बहनों यहाँ पर जो त्रुष्टिकरण की राजनीति चली है वो त्रुष्टिकरण की राजनीति को अटकाने का एकमात्र रास्ता महायुति की सरकार है भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और सिराला की नाग पूजा को भी जो बंद करने की हिम्मत करी है ना इसका भी कारण उनकी वो वोट बैंक है मैं फिर से एक बार दोहराऊंगा धार्मिक समाजकारण प्रशासन आणि राजकारणातल्या अचूक विश्लेषणासाठी बकर लाईव्हच्या सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्म्सना लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा